आग जलाते हुए आग के शॉट डालियो। तो दोस्तों आज का फंडे ऐसे ही था, संडे फंडे था। ये लाइन हम लास्ट में बोलेंगे, अभी नहीं पता। तो रात के बज रहे हैं 11:30। ओ भाई बहुत ठंडा है। अरे ठंडा ना, बहुत ठंडा है। उधर देख क्या हो कैसा है। एक तो ये होगी इधर देख क्या तू पकड़। अभी देखते हैं, एक सेकेंड। हम आज करेंगे बोनफायर पार्टी। ओह मैन। तो अभी बज रहा है रात के 11:30 और हम आए हैं छत पर क्योंकि हम करेंगे बोनफायर पार्टी। मज़ा आने वाला है, बहुत ठंड तो हो रही है। और हम भाई ने क्या किया, हम जैसे ही मंदिर जा रहे थे ना, भाई ने वो ले लिया अंगीठी, और अंगीठी लेके चारकोल ले आए और अब हम जलाएंगे। अब मज़ा आने वाला है। छत पे आ गए हैं, खूब मस्त मज़े से एंजॉय करेंगे और कान्हा जी के दर्शन करके वाकई में पॉजिटिविटी तो आई है, जो बात है। अब हम बॉनफायर का मज़ा लेंगे और आपको दिखाएंगे कि हम इस ठंडी में कैसे एंजॉय कर सकते हैं बॉनफायर के साथ अपनी ही फैमिली में। चलो नीचे देख रहे हैं, कभी बच्चे गिर जाओ। फोटो भेजता हूँ आपको। हाँ मज़ा आने वाला है। बॉनफायर नाइट, ये एक्साइटेड। और आलू भी भूनेंगे हम, रोस्टेड पोटैटोज खाएंगे। ये आ गया है जुगाड़। ये भाई यार पहले आलू भून लो तुम। हद है, मतलब आँच जल नहीं रही है, इनको पहले आलू भूनने हैं। आँच तो जला लो कम से कम। जल्दी जल्दी मूंगफली खाओ और इसमें छिलके डालो। और क्या बोल रहा हूँ इनसे? भाई मजा आने वाला, मजा एकदम एक नंबर मजा आने वाला। आँच जल जाए बस एक बार। क्या आ 1 घंटे में ये जला के लाए हैं, वो भी ये आँच है। धुआं देख रहे हो? धुआं लग रहा है मेरे को। धुआं लग रहा है, अच्छी बात है ना। ये बॉनफायर है, मुझे ना जाना कतई किसी बॉनफायर पे। A few moments later. भाई साहब इस बॉनफायर ने ये हालत कर दी, एकदम ही बंद हो गई। धुआं जुड़े बिना ही टूट गए, हाथ मिले बिना ही छूट गए। मैं तो ज्यादा कर पा रहे तुम। ठीक से फूक मार। भाई साहब ये हाल हो रहा है, ये बॉनफायर है। इतनी ठंड, इतनी हवा है ना। नहीं हवा भी बहुत चल रही है, ठंडी ठंडी। प्लान बिल्कुल फ्लॉप हो गया। आलू के साथ वो भी 80 रुपए का। हटो माचिस लाओ। अभी मारेगा। चलो लकड़ी लगाओ। लकड़ी और ना, लकड़ी वो यार एक फूकनी भी लानी चाहिए थी भाई उससे, हैं? उसने कमीने ने नाक मार के तो नहीं दिया 30 रुपए के ऊपर। जो ये चल ही नहीं रहा है यार, फूक मारो। साहू की फूक ना निकल जाए मारते मारते। यार फूक थी तब में ना। पहले आलू भून लो तुम। हाथ कर दी बिल्कुल ही भाई तुमने। तो ही खाएगी सबसे पहला आलू। खाऊंगी मैं, लेकिन ये तो बताओ जरा, जब आँच ही नहीं हो रही है तो आलू कैसे भूनोगे? और ये क्या जल रहा है? आँच नहीं जल रही है तो मौला तो। अब फाइनली थोड़ी सी जली है ये आँच। अब फाइनली थोड़ी सी जली है आँच। बेचारे ने फूक मारी साहू ने, तब जाके। भाई साहब अब बन रहा है आलू, ठीक है? अब आलू बनेंगे मस्त। ओए आलू ज्यादा जल गए। पलटो तो सही इसको, देखो क्या कर रहे हो यार तुम, काला बना रहे हो। क्या कुछ आते ही नहीं करना। एक बात बताऊं, मेरे को ही पता है कि आलू पलटने हैं, वरना काले हो जाएंगे। हाँ नहीं रखे थे तो तेरे को ध्यान रखना चाहिए उसको। नहीं एक बात बताऊं, अगर ये ऐसे हो भी गया तो जला नहीं है। हाँ, जला नहीं, जलता नहीं है, पकता है पूरा। लकड़ी जल रही है। जुगाड़ू आदमी इनकी छत पे से ये उठा के और ये जला रहा है। ये बताओ सुबह को ढूंढने लग गए तो क्या होगा? हो जाए कल को मेरे को दूसरी बार जलाना हो। नहीं ये सब जल जाएगा। क्या क्या जुगाड़ करके ये साहुड़ा। उनकी वीडियो कॉल करो बुआ को वीडियो कॉल करके बोलो मजा आ रहा है, एक नंबर मजा आ रहा है। करो करो करो।
मुझे पता कितना मजा आ रहा है। ये देखो क्या क्या ये उठा उठा के ला रहा है, जुगाड़ कोनों कोनों में से निकाल के है। क्या लेके आ रहे हो तुम? हद कर दी। अपनी आग जलाने के लिए अपनी आग मत जलाओ तुम, समझ गए? पीछे घुसा दो। इसकी आग जलाओ तुम, चुपचाप अपनी जला रहे हो। लो बुआ से बात कराओ। बुआ राम राम। लो हेलो बोलो, हेलो हेलो बोलो, हेलो। ये तो वीडियो बना रही है आपकी। भैया व्लॉग चल रहा है लाइव। ये पागल है। अच्छी है, बताऊँ अभी? मम्मी ठीक है, मैं करता हूँ 2 मिनट में बात। चीनू भाई तू कर दो। बोल दो मेरे को ये पहाड़ पे जाके करना है। अभी तो बोल रहे थे, बोल रहे हैं मेरे को ये पहाड़ पे जाके करना है। मैंने बोला मेरे को तो पहाड़ पे जाने का कोई शौक नहीं, मुझे गोवा जाना। तू हटा दे, कॉपीराइट लगाएगा। इसमें गोवा जाके क्या देखना है? गोवा जाना है मेरे को बिकनी देखनी है, कैसे कैसे डिजाइन की चल रही है आजकल मार्केट में। बस गोवा जाना है। लेके वो धुआं आ गया भाई साहब ये आलू भून रहे हो, आलू काले कर रहे हो तुम्हें? कुछ नहीं पके अभी। क्या कर दिए? आलू काले कर दिए। पके पकाओ मंदी आंच पे। कोयले का काला अच्छा जला नीचे गया। आलू बने बवाल। इतने काले हो गए मगर इतने पके नहीं। सही में भून के भड़क हो गया बिल्कुल। यार आलू पका लो, आलू खाने का बड़ा मन कर रहा है, पकाओ इसको। तुम कुछ कहना चाहोगे देव बाबू? कुछ कहना चाहोगे? आए है यार, कोई तो कुछ बोल लो, बिल्कुल ही भंडो, कुछ बोलते ही नहीं हो। सारी व्लॉगिंग खुद ही करनी पड़ रही है। अब इस ब्लॉग को एंड करते हैं, मजा तो आ रहा है पर नीचे जाएंगे 5-10 मिनट में, ठंड बहुत ज्यादा हो रही है। तो अब इस ब्लॉग को एंड करते, तो आई विल सी यू गाइस नेक्स्ट टाइम इन माय नेक्स्ट व्लॉग। टिल देन टेक केयर, बाय बाय, लव यू ऑल। अगर तो भी काम हो जाता। लव यू ऑल। फाइनली एक आलू पक चुका है, इसको खा के देखते कैसा बना। ओ भाई, ओ स्वाद आने वाला चीनू भाई। मेरी बारात में आ रहे हो तुम? हैं? कृष्णा की बारात में आ रहे। पता नहीं कब आएगी, सगाई तो हुई नहीं अब तक, तुम बारात चढ़वा लो मेरी। अभी और एक रेडी हो रहा है। नहीं पकने वाला है। बेचारा है, सबसे पहला आलू मेरे को दिया इसने निकाल के। जबरदस्ती लिया। नहीं वो वाला हो गया था। सच मत बताया कर कैमरे पे। अच्छा इधर लगी गलत लेके मैं पता निकला, पता चला के गलत लेके मैं पता निकला। हाथ काले कर दिए पूरे। दे दे यार, तेरे हाथ साफ है। लगाओ बैटरी डाउन। इसको भी दे दो, देव को भी, सबको खस्सी दे कॉलोनी के दोनों बेरोजगार छपरी यूट्यूबर खस्सी कॉलोनी के। दो। ओ भाई कोटे देखो, बंगले आ वाले रही को हूँ मैं, फंसाते दिख हो। रही हूँ मैं, जल्दी देखो, दिख रही हूँ। ये देख लो यार, दिख रही क्या साहब? दिख रही मैं ऐसा कैमरे में